आजकल सभी लोग एसी में से पानी निकलने के लिए इस प्रकार का ड्रेन पाइप लगवा देते हैं और इस ड्रेन पाइप को नीचे बाल्टी के अंदर छोड़ देते हैं। ये बाल्टी जब तक खाली रहती है एसी का पानी तब तक तो आराम से निकलता रहता है और बाल्टी के भरने के बाद यह पाइप पूरा पानी में नीचे तक डूब जाता है और इसके अंदर पानी का प्रेशर बन जाता है और जो पानी एसी ड्रेन पाइप से बाहर निकालता है उसके अंदर इतना प्रेशर नहीं होता कि वह बाहर निकल जाए, तो वह धीरे धीरे ड्रेन पाइप के अंदर भरने लगता है और एक टाइम के बाद वह पानी अंदर ही टपकने लग जाता है। तो इसका सोल्यूशन बस यही है कि इस पाइप को सीधा करें और बाल्टी के ऊपर के हिस्से पर ही काट दें ताकि पाइप पानी में डूबे ही ना। और पाइप को छोटा करने के लिए इस प्रकार बीच में से ना घुमाएं, पाइप को एकदम सीधा रखें।